हेलो गाइस, गुड इवनिंग। त्रिशिका के चैनल में आपका स्वागत है। आज त्रिशिका आई थी गार्डन में। उसने गार्डन में आके खूब खेला, खूब एंजॉय किया, झूला झूली, मस्ती किया। फिर उसकी दादी के साथ उसने बैठ के खूब मस्ती की। फिर उसकी नानी आ गई। तीनों नानियों ने मिलकर खूब एंजॉय किया। फिर उसके साथ खेला। खेलने के बाद में त्रिशिका अपनी दादी के साथ बैठ के राधे राधे कर रही थी। फिर उसने बोला, चलो मम्मी घर चलते हैं, बाय बाय गाइस, टेक केयर, थैंक यू फॉर वॉचिंग।